जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस आज मैं अकेला व्लॉग बना रहा हूँ। मैंने कहा कोई दोस्त होता तो साथ में मज़ा आता व्लॉग्स बनाने में। गाइस क्या करें, मजबूर हूँ, कोई साथ नहीं देता यार, कोई साथ होता नहीं है। मैंने कहा चलो अकेला ही बना लूँ। दोस्तों मेरा व्लॉग ठीक लगा लाइक दिल से करना, शेयर कर देना वीडियो मेरी, कमेंट करना या ना करना, सब्सक्राइब कर देना प्लीज़ यार। मेरे दोस्त, मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे फ्रेंड यार, आई लव यू फ्रेंड, दोस्त।